இட்ஸ் வீடியோ மேம் கிளாஸ் செவன்த் லாங் மேன் விஸ்தா சிவில் சாப்டர் நம்பர் ஒன் டெமோக்ரஸி அண்ட் இக்வாலிட்டி படனே வாலே இஸ் சாப்டர் மே ஹம் டெமோக்ரஸி மே இக்வாலிட்டி கே இம்பார்ட்டன்ஸ் கே பாரே படேங்கே ஹமாரே லீடர்ஸ் கேசே இன் இக்வாலிட்டி கோ எராடிகேட் யானி ஜட் சே உகாடனா கர்னே கே லியே காம் கர்த்தே ஹே இக்வாலிட்டி இன்ஷோர் கர்னே கே லியே ஹமாரா கான்ஸ்டிட்யூஷன் ஆர் கவர்மெண்ட் கே துவாரா க்யா ஸ்டெப்ஸ் லியே ஜாதே ஹே படேங்கே இஸ் சாப்டர் மே ஹம் இக்வாலிட்டி கே கான்செப்ட் கோ ஜானேங்கே ஃபிர் இக்வாலிட்டி கே இம்பார்ட்டன்ஸ் கோ சம்ஜேங்கே ஃபிர் தேகேங்கே கி ரியாலிட்டி ஹர் ஏக் பராபர் ஹே யா நஹி ஹம் கேஸ் ஸ்டடி படத்தே ஹே கேஸ் ஸ்டடி ஹரிலால் வாக்லே மும்பை முன்சிபல் கார்பரேஷன் மே கிளியரர் கி நோக்கரி கர்த்தா தா ஹர் மந்த் உசே 7000 சேலரி மில்த்தி தி ஜோ உஸ்கி சார் லோகோ கி ஃபேமிலி கோ சப்போர்ட் கர்னே கே லியே பஹுத் அச்சி நஹி தி வஹ மோரேகாவ் கி ஸ்லம் யானி பஸ்தி மே ரஹதா ஹே யஹான் பர் பேசிக் ஃபேசிலிட்டிஸ் ஜேசே கி சாஃப் சஃபாயி பானி ஆர் எலக்ட்ரிசிட்டி கி கமி தி சப்சே பாஸ் கா முனிசிபல் ஸ்கூல் 8 கிலோமீட்டர் தூர் தா இஸ் வஜே சே ஸ்லம் கே பஹுத் சே பச்சே ஸ்கூல் நஹி ஜா பாதே தே மோரேகாவ் கே லோகோ நே முனிசிபல் கார்பரேஷன் மே பஹுத் பார் கம்ப்ளைன் கராயி கி ஏரியா மே பேசிக் ஃபேசிலிட்டிஸ் ப்ரொவைட் கராயி ஜாயே தாக்கி ஏரியா ரஹனே லாயக் ஹோ ஜாய் ஸ்லம் கே பாஸ் ஹி மீராபாக் காலோனி ஹே ஜஹான் பர் 24 கண்டே பானி ஆர் பேசிக் ஃபேசிலிட்டிஸ் ஹே பூரி காலோனி சஃபாயி சே சமக்தி ஹே ஆர் மெயின்டேன் ஹே இஸ் காலோனி கி ஜாதர் பச்சே ப்ரைவேட் ஸ்கூல் ஜாத்தே ஹே யா தோ அப்னி காடி யா ஸ்கூல் ட்ரான்ஸ்போர்ட் சே பிச்சலே இலெக்ஷன் மே முல்க் ராஜ் இஸ் ஏரியா கா கேண்டிடேட் தா உஸ்னே மோரேகாவ் மே எலக்ட்ரிசிட்டி ஆர் பானி கி சப்ளாய் லானே கே லியே ப்ரோமிஸ் கியா தா ஹரிலால் ஆர் ஸ்லம் கே தூசரே லோகோ நே ஆர் மீராபாக் கே லோகோ நே பி உஸ்கே ஃபேவர் மே வோட் கியா தா ஹாலாக்கி எம்எல்ஏ பன்னே கே பாத் முல்க் ராஜ் அப்னே ப்ரோமிஸ் பூல் கயா ஆர் ஏரியா அபி பி அப்னே ஃபார்ச்சூன் கா வெயிட் கர் ரஹா ஹே ஃபார்ச்சூன் யானி கி பாக்ய கா வெயிட் கர் ரஹா ஹே பஹலா லைஃப் கி பேசிக் ஜரூரதே க்யா ஹே செகண்ட் மோரேகாவ் ஸ்லம் ஆர் மீராபாக் காலோனி மே கிஸ் தரா கா டிஃபரன்ஸ் தா தீசரா க்யா ஆப்கோ லக்தா ஹே கி நெக்ஸ்ட் எலெக்ஷன் மே இஸ் ஏரியா கே லோக் அப்னா எலெக்டட் ரெப்ரஸன்டேட்டிவ் சேஞ்ச் கரேங்கே யே ஆப்கோ பதானா ஹே இக்வாலிட்டி இன் அ டெமோக்ரஸி படேங்கே டெமோக்ரஸி கா சார் ஹே இக்வாலிட்டி டெமோக்ரேட்டிக் கண்ட்ரி ஜேசே கி இண்டியா மே ஹர் அடல்ட் கோ சாஹே வோ கிசி பி தர்ம் கிளாஸ் காஸ்ட் யா எஜுகேஷன் கா ஹோ உசே வோட் தேனே கா அதிகார் ஹே இசே யூனிவர்சல் அடல்ட் ஃப்ரென்சைஸ் கேத்தே ஹே யூனிவர்சல் அடல்ட் ஃப்ரென்சைஸ் யூனிவர்சல் அடல்ட் ஃப்ரென்சைஸ் சுனிஷ்சித் யானி கி பக்கா கர்த்தா ஹே கி சாரே லோகோ கோ பராபரி சே ட்ரீட் கியா ஜாயே சாரே அடல்ட்ஸ் அப்னே பசந்த் கே ஏக் கேண்டிடேட் கே ஃபேவர் மே வோட் கர்த்தே ஹே உன்ஹே பராபர் ரைட்ஸ் ஹே கி வே அப்னா ரெப்ரஸன்டேட்டிவ் சுனே ஹம்னே கேஸ் ஸ்டடி மே தேகா கி மோரேகாவ் ஆர் மீராபாக் கே லோகோ அப்னா வோட் தியா யானி கி இன் லோகோ நே அப்னா வோட் தியா அலக் அலக் ஏரியா கே லோகோ கோ பராபர் ரைட்ஸ் ஹே வோட் தேனே கா க்யா யே ரியலி பராபர் ஹே மோரேகாவ் ஆர் மீராபாக் கே லோகோ தோனோ பஹுத் அலக் ஜகே ரஹதே ஹே மீராபாக் கே லோக் பஹுத் சஃபாயி சே ரஹதே ஹே ஆர் மோரேகாவ் கே லோகோ கே பாஸ் தோ பேசிக் சுவிதாயே பி நஹி ஹே பஹலா காரண் இன்கே விபரீத் ஹோனே கா உன்கி இன்கம் கா ஹே தூஸ்ரா காரண் கரீபோ ஆர் உன்கி தூர்தர்ஷா கே பிரதி அதிகாரியோ கா தியான் நா தேனா அதர் ஃபார்ம் ஆஃப் இன்இக்வாலிட்டி டெமோக்ரேட்டிக் கண்ட்ரி மே ஜேசே கி இண்டியா மே இக்வாலிட்டி ஆர் இன்இக்வாலிட்டி தோனோ ஹோத்தி ஹே ஏக் சைட் மே யூனிவர்சல் அடல் ஃப்ரென்சைஸ் கே ரூப் மே இக்வலி ஆர் தூசரி சைட் மே இன்கம்ஸ் மே டிஃபரன்ஸ் கே துவாரா இன்இக்வாலிட்டி ஹே இண்டியா மே இன்இக்வாலிட்டி கே தூசரே ஃபார்ம்ஸ் பி ஹே இண்டியா மே சோஷியல் இன்இக்வாலிட்டி கா காமன் ஃபார்ம் ஹே காஸ்ட் சிஸ்டம் ஷெட்யூல்ட் காஸ்ட் யா தலித்ஸ் அன்இக்வலி ட்ரீட் கியே ஜாத்தே ஹே யஹான் தக் கி ஆஜ் பி இண்டியா கே பஹுத் சே ஜகே மே பானி பர்னே டெம்பல்ஸ் ஜானே எஜுகேஷன் மே ஆர் எம்ப்ளாய்மெண்ட் மே அன்இக்வல் ட்ரீட் கியா ஜாதா ஹே டாக்டர் பி ஆர் அம்பேத்கர் ஜோ இக்வாலிட்டி பர் விஸ்வாஸ் கர்த்தே தே ஏக் ஐடியல் சொசைட்டி கே விஷன் கோ பதாயா ஹே உன்கே ஏக் சொசைட்டி
लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी पर बेस्ड होनी चाहिए। लिबर्टी मतलब स्वतंत्रता, इक्वालिटी यानी समानता और फ्रेटर्निटी मतलब बिरादरी। एक आइडियल सोसाइटी मोबाइल होना चाहिए यानी गतिशील होनी चाहिए और जिसमें बहुत सारे चैनल्स होने चाहिए जिससे एक पार्ट के चेंजेस से बाकी पार्ट्स में भी अफेक्ट हो। एक आइडियल सोसाइटी में यही फ्रेटर्निटी है जो कि डेमोक्रेसी का दूसरा नाम है। डेमोक्रेसी सिर्फ एक गवर्नमेंट का फॉर्म नहीं है बल्कि यह मिलकर रहने का तरीका है। यह लोगों के बीच रिस्पेक्ट का एटीट्यूड है। इक्वालिटी बराबरी की स्थिति, फ्रेटर्निटी एक ग्रुप में दोस्ती और एक दूसरे का सपोर्ट है, लिबर्टी अप्रेशन और अपोजिशन से फ्री एक स्थिति है। अप्रेशन मतलब कि अत्याचार और अपोजिशन मतलब विरोध। अब डिस्क्रिमिनेशन का एक केस पढ़ते हैं यानी कि भेदभाव का एक केस पढ़ते हैं। केस स्टडी, वेल मुरुगन एक दलित बॉय और रमेश एक नॉन दलित बॉय स्कूल में अच्छे दोस्त हैं। वेल मुरुगन को रमेश के घर ज़्यादातर पढ़ने के लिए बुलाया जाता था क्योंकि वेल मुरुगन का घर दलित कॉलोनी में था जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी और घर के बाहर का स्ट्रीट लैम्प ज़्यादातर टूटा हुआ होता था। वेल मुरुगन पढ़ने में अच्छा था और वो रमेश का होमवर्क करने में हेल्प करता था। हालांकि वेल मुरुगन रमेश के घर के बाहर फर्श पर बैठता था और रमेश वरांडा के ऊंचे प्लेटफॉर्म पर बैठता था। डिनर के टाइम में रमेश को उसकी फैमिली अंदर बुला लेती थी। कभी कभी रमेश के बोलने पर उसके फ्रेंड को भी खाने के लिए बोला जाता था पर रमेश के पेरेंट्स वेल मुरुगन क्लियरली कहते थे कि वो बाहर खाएगा और दलित हाउसकीपर के लिए जो प्लेट है उसी प्लेट में दिया जाएगा। वेल मुरुगन को खाने के बाद प्लेट वॉश करके रखनी होगी। पहला, वेल मुरुगन को कौन सी फैसिलिटीज़ नहीं थी। सेकंड, रमेश के पेरेंट्स के द्वारा वेल मुरुगन इस तरह से ट्रीट क्यों किया जाता था। क्या आपको लगता है कि रमेश के बोलने के बाद भी सिचुएशन में कोई चेंज आएगा। अब इन्हांसिंग ह्यूमन डिग्निटी पढ़ते हैं। हमने पढ़ा कि कास्ट, जेंडर, धर्म एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये बताने में कि लोगों को बराबरी ट्रीट कर रहे हैं या नहीं। लोग जैसे कि वेल मुरुगन या वुमेन या माइनॉरिटीज़ ऐसे सोशल ग्रुप्स को रिप्रेजेंट करते हैं जो अनइक्वली ट्रीट किए जाते हैं। जब भी ये अनइक्वली ट्रीट किए जाते हैं उनकी डिग्निटी वायलेट होती है। डिग्निटी यानी कि गौरव और वायलेट यानी कि उल्लंघन। तो डिग्निटी का उल्लंघन होता है। हमें याद रखना चाहिए कि सारे लोग बराबर होते हैं। अनइक्वल ट्रीट करने से उनकी डिग्निटी यानी गौरव वायलेट होती है और साथ मेंटल एगनी से गुजरना पड़ता है। एगनी यानी मानसिक पीड़ा। अब प्रोविजंस इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट रिकॉग्नाइज किया। आर्टिकल 15 में लोगों को इक्वली और डिग्निटी के साथ ट्रीट करने का प्रोविजन बनाया है। आर्टिकल 15 धर्म, जाति, लिंग, जाति, जन्मस्थान या इनमें से किसी के आधार पर भेदभाव का प्रोहिबिशन यानी कि निषेध है। पहला वाला है, स्टेट किसी सिटीज़न को रिलीजन यानी धर्म, रेस यानी नस्ल, कास्ट यानी जाति, सेक्स यानी जेंडर, बर्थ प्लेस यानी कि जन्मस्थान या इनमें से किसी में यानी किसी के भी अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा, भेदभाव नहीं करेगा। सेकेंड, कोई भी नागरिक सिर्फ धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, जन्मस्थान या इनमें से किसी के आधार पर किसी से भी विकलोकता का दायित्व, प्रतिबंध या शर्त के अधीन नहीं होगा। ए वाला है, सार्वजनिक रेस्टोरेंट यानी रेस्टोरेंट, होटल और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों की दुकानों तक पहुंचा यानी पहुंचाया। बी वाला है, कुओं, तालाबों के नहाने की जगह यानी घाटों, सड़कों और सार्वजनिक रिजॉर्ट के स्थानों का उपयोग स्टेट फंड से या लोकल पीपल के उपयोग के लिए समर्पित
या आंशिक रूप से बनाए रखे। थर्ड वाला है, इस आर्टिकल में कुछ भी स्टेट को लेडीज और बच्चों के लिए विशेष प्रावधान करने से नहीं रोकेगा। फोर्थ वाला है, इस आर्टिकल या क्लॉज या आर्टिकल 29 की कोई भी बात राज्य को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े सिटीजन्स के किसी भी वर्ग या अनुसूचित जाति शेड्यूल्ड कास्ट और अनुसूचित जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब्स की उन्नति के लिए कोई विशेष प्रावधान प्रोविजंस करने से नहीं रोकेगा। गवर्नमेंट ने बहुत सारे लॉज साथ ही साथ स्कीम्स के द्वारा सोसाइटी के डिसएडवांटेज्ड सेक्शंस के लिए इक्वालिटी इन्फोर्स करने की कोशिश की है। इन्फोर्स यानी कि लागू करना और डिसएडवांटेज यानी वंचित। अब गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स पढ़ते हैं। मिड डे मील एक पॉपुलर स्कीम जो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा 15 अगस्त 1995 में लॉन्च हुई थी। इस स्कीम का उद्देश्य सारे बच्चों को एलिमेंट्री शिक्षा देना यानी कि प्राथमिक, और साथ ही डिसएडवांटेज्ड ग्रुप के बच्चों को न्यूट्रिशन देना। तमिलनाडु में सबसे पहले यह स्कीम चालू हुई थी। 28 नवंबर 2001 ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया कि सारे स्टेट्स में मिड डे मील स्टार्ट की जाए। 6 महीनों के अंदर कुछ रीजनल वेरिएशंस के साथ मिड डे मील स्कीम के अचीवमेंट अच्छे रहे। स्कीम से गर्ल स्टूडेंट्स और गरीब बच्चों का एनरोलमेंट बढ़ा। बच्चे जो पहले क्लासेस अटेंड नहीं करते थे वे रेगुलर अटेंड करने लगे थे। कुछ बच्चों ये फ्री खाने के कारण स्कूल आने लगे। इस स्कीम ने कास्ट भेदभाव भी कम किया क्योंकि अब ऊंची और नीची कास्ट के बच्चे साथ खाते हैं। इसने अलग सा सोशल चेंज भी लाया है। इकोनॉमिक डिसएडवांटेज सेक्शन के औरत और लोगों को नौकरी मिल गई है, वो कुक या असिस्टेंट बन गए हैं। इससे जेंडर और कास्ट इनइक्वालिटीज और इनइक्वल एक्सेस एजुकेशन का कम हुआ है। अब इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ इन प्राइवेट स्कूल पढ़ते हैं। अमीर और गरीब जो अलग अलग स्कूल जाते हैं उनके गैप के बारे में पता चलता है। गवर्नमेंट ने कुछ स्टेट्स में प्राइवेट स्कूल्स में सोसाइटी के इकोनॉमिकली कमज़ोर सेक्शन के लिए कुछ सीट्स देना मैंडेटरी यानी ज़रूरी कर दिया है। इससे वीकर सेक्शंस को भी बराबरी से मौका मिला। अच्छे एजुकेशन के टर्म में गवर्नमेंट अपनी तरफ से सभी को बराबरी का मौका देने की कोशिश कर रही है। हालांकि अभी ये एम अचीवमेंट से बहुत दूर है। ये जानते हुए भी कि सारे ह्यूमन बींग्स के बेसिक राइट बराबर हैं, उसके बाद भी जाति वर्ग या धर्म के बेसिस पर भेदभाव किया जाता है। लोगों की सोच में बदलाव ही बराबरी को ला सकता है। अब इक्वालिटी इन अदर डेमोक्रेसीज पढ़ते हैं। इक्वालिटी बराबरी का कॉन्सेप्ट इतना सिंपल नहीं है जितना दिखता है। वर्ल्ड के सारे डेमोक्रेटिक नेशंस में इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट होने के बाद भी इनइक्वालिटी कुछ मात्रा में है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और यूरोपियन नेशंस की अपनी खुद की इनइक्वालिटीज़ हैं, जैसे कि यूएसए में टेक्सास के सदर्न स्टेट्स और जॉर्जिया के लोगों को सोशल वेज सामाजिक तौर में और कल्चर में लैकिंग यानी पिछड़ने की तरह ट्रीट किया जाता है ब्रिटेन में भी एरिस्टोक्रेसी मतलब वो लोग जो कुछ लोग पर राज करते हैं वे लोग दूसरे अमीर लोगों को नीचा मानते हैं। यूएसए में जो लोग अफ्रीकन ओरिजिन के हैं अफ्रीकन अमेरिकन्स को अनइक्वल और अनजस्ट ट्रीटमेंट किया जाता है। उनके पूर्वज अमेरिका में स्लेव्स यानी दास की तरह लाए गए थे। स्लेवरी यानी गुलामी में रोक लगाने के बाद भी अमेरिका में इन लोगों से भेदभाव किया जाता है। डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिसेस भेदभाव की आदत के अगेंस्ट रोजा पार्क्स एक अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन ने 1 दिसंबर 1955 में एक एग्रीटेशन स्टार्ट किया यानी कि आंदोलन। एक दिन जब वह अपना काम ख़त्म करके बस से लौट रही थी तब उसने एक वाइट मैन को सीट देने से मना कर दिया। बस में अफ्रीकन ओरिजिन वाले लोगों की
अमेरिकन ओरिजिन यानी वाइट मैन को अपनी सीट देनी पड़ती थी, पर उसने अपनी सीट एक वाइट मैन को नहीं दी। उसके मना करने से फेयर स्किन यानी गोरे लोगों के अगेंस्ट एक बड़ा एग्रिटेशन यानी आंदोलन स्टार्ट हो गया। इसको सिविल राइट्स मूवमेंट के नाम से जाना गया। सरकार ने सिविल राइट्स यानी एक्ट ऑफ 1964 में रेस, धर्म, कलर या क्रीड के बेसिस पर भेदभाव पर रोक लगा दी। रेस यानी कि वर्ग और क्रीड यानी कि मजहब। सिविल राइट्स मूवमेंट 1950 में अफ्रीकन अमेरिकन लोगों के द्वारा यूएसए में एक मूवमेंट स्टार्ट हुआ। इसमें लोगों ने इक्वल राइट्स मांगा और सामाजिक भेदभाव को समाप्त करने की मांग की। अब चैलेंज टू डेमोक्रेसी पढ़ेंगे। सारे स्टेट्स के कॉन्स्टिट्यूशंस ने और लगभग सभी पॉलिटिकल पार्टीज की पॉलिसीज ने इक्वालिटी के कॉन्सेप्ट को अपनाया। हालांकि इनइक्वालिटी अभी मिटी नहीं है। हमें यह नहीं मान लेना चाहिए कि ह्यूमन सोसाइटी में हमेशा भेदभाव रहेगा। इसका मतलब है कि बराबरी को पाने के लिए संघर्ष लंबा है और इतना आसान नहीं है जितना दिखता है। आगे के कुछ चैप्टर्स में हम देखेंगे कि रोज़ लोगों की लाइफ में इक्वालिटी यानी बराबरी कैसे असर डालती है और ह्यूमन डिग्निटी यानी गरिमा को ऊपर उठाने के लिए क्या कर सकते हैं।